हेलो बच्चों, मेरा नाम है निशिता जाट और आप देख रहे हैं मेरा चैनल कुकू टीवी द किड्स। बच्चों, अभी तक आपने अगर हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। हेलो बच्चों, मेरा नाम है निशिता जाट और आप देख रहे हैं मेरा चैनल कुकू टीवी द किड्स है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे डोमेस्टिक एनिमल्स नेम यानी पालतू जानवरों के नाम। बच्चों, आप जानते हो क्या डोमेस्टिक एनिमल्स होते क्या है? डोमेस्टिक एनिमल्स वो होते हैं जो हमारे घर में रहते हैं, हमारे साथ में रहते हैं और जो हमारे काम में आते हैं। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक डोमेस्टिक एनिमल्स नेम। COW काऊ, काऊ मतलब गाय। BUFFALO बफेलो, बफेलो मतलब भैंस। SHWP शिप, शिप मतलब भेड़। GOAT गोट, गोट मतलब बकरी। CAMEL कैमल, कैमल मतलब ऊंट। YAK याक, याक मतलब पहाड़ी बैल। DOG डॉग, डॉग मतलब कुत्ता। CAT कैट, कैट मतलब बिल्ली। HORSE हॉर्स, हॉर्स मतलब घोड़ा। DONKEY डंकी, डंकी मतलब गधा। RABBIT रैबिट, रैबिट मतलब खरगोश। PIG पिग, पिग मतलब सूअर। MONKEY मंकी, मंकी मतलब बंदर। ELEPHANT एलिफेंट, एलिफेंट मतलब हाथी। बच्चों, अब हम चार्ट से एक साथ बोलेंगे। COW काऊ, काऊ मतलब गाय। BUFFALO बफेलो, बफेलो मतलब भैंस। SHWP शिप, शिप मतलब भेड़। GOAT गोट, गोट मतलब बकरी। CAMEL कैमल, कैमल मतलब ऊंट। YAK याक, याक मतलब पहाड़ी बैल। DOG डॉग, डॉग मतलब कुत्ता। CAT कैट, कैट मतलब बिल्ली। HORSE हॉर्स, हॉर्स मतलब घोड़ा। DONKEY डंकी, डंकी मतलब गधा। PIG पिग, पिग मतलब सूअर। RABBIT रैबिट, रैबिट मतलब खरगोश। MONKEY मंकी, मंकी मतलब बंदर। ELEPHANT एलिफेंट, एलिफेंट मतलब हाथी। LLAM